अस्सलाम वालेकुम सादिक भाई, देखिएगा इसको मैं पैक करने जा रहा हूँ। पट्ठा ये है, ठीक है, एक और एक ऊपर है वहाँ, ये आ गए दोनों, ठीक है। देखिए फिट है बिल्कुल, कोई वो नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से दोनों बिल्कुल फिट एकदम। देखिए सादिक भाई, ये डिब्बा इस तरह का तैयार किया है मैंने, तेल डाला इसके अंदर, ठीक है।